शिखा मैम प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। शिखा मैम आपका फ़ोन आया है, प्लीज फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। शिखा मैम प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। शिखा जी आपका फ़ोन आया है, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है आपसे शिखा जी, प्लीज़ बात को समझिए और फ़ोन को रिसीव करें प्लीज़। पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल। शिखा जी आपका फ़ोन बज रहा है, प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करें और बातें करें। बहुत ही अर्जेंट बात करनी है आपसे, प्लीज़ बात को समझिए, प्लीज़ पिकअप द